आखिर क्यों मुझे इस रास्ते से इस साइकिल को ले जाना पड़ा, क्योंकि मुझे इसको रिपेयरिंग कराना था। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं अपने इस साइकिल को लेकर इस हरे भरे खेतों के नज़रियों से ले जा रहा था। उसके बाद दुकान पहुंचने के बाद मेरी साइकिल को खोल दिया गया। उसके बाद मेरी साइकिल को बनाने लगे। फिर मैं कुर्सी पर बैठ जाता हूँ। उसके बाद घर पहुंचने के बाद ये मेरी साइकिल की फाइनल लुक है। थैंक यू, बाय गाइस।